विंग्स कंपनी ने बड़ी बवाल चीज निकाली है। अब ये थी ओरासोर की नाइट लोजेंजेस। अब आपको भी रात में खांसी आती है और आप नहीं सो पाते हैं, फिर आपके गले में इरिटेशन हो रही है, आपको गले में खिचखिच हो रही है और आपको रात में नींद नहीं आ पा रही है जिसकी वजह से, तब आपको इसको प्रेफर कर सकते हैं। मेलाटोनिन है 3 mg, जो कुछ इस तरह का इसमें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में आपको लॉजेंजेस मिलेंगी, जो कि एक स्ट्रिप में होती है आपकी 8 लॉजेंजेस, जिसका प्राइस है मात्र 40 रुपए स्ट्रिप, यानी कि 5 रुपए पर लॉजेंजेस आपको पड़ती है। जो कि तो आई ही आएगी, बट इसके साथ साथ आपको खांसी में, गले की इरिटेशन में, ये सब इसमें काम आएगा।